पंचतुलसी? ये ड्रॉप्स 5 अलग अलग टाइप ऑफ तुलसी से बना है। ये तुम्हारी बॉडी को बैलेंस करने में, माइंड को शांत करने में और इम्यूनिटी बूस्ट करने में और डिटॉक्सिफाई करने में मदद करता है। तो मतलब इम्यूनिटी से लेकर डाइजेशन तक ये सब कुछ कर सकता है? बिल्कुल बेटा, ये एक बहुत पुरानी आयुर्वेदिक रेमेडी है। कुछ ड्रॉप्स रोज लेने से तुम्हें थोड़े दिन में ही फर्क महसूस पड़ेगा। मैं भी ये आज से ट्राई करूँगी।